क्या आपको बलगम वाली खांसी हो रही है? वेट कफ, कोल्ड फ्लू या चेस्ट इन्फेक्शन का नतीजा हो सकता है। अगर ये लंबे समय तक रहे तो लंग इन्फेक्शन भी बढ़ जाता है। इसे नेचुरली क्योर करने के लिए होम्योपैथी एंड सिंपल रेमेडीज़ का सहारा लें। चलिए जानते हैं कि इनकी होम्योपैथिक मेडिसिन क्या क्या होती हैं। हेपरसप 30, स्पॉन्जिया 30, एकोनाइट 30 एंड कालीबाई 30। ये सारी मेडिसिन मिक्स करके आप दिन में 3 बार 3 से 4 बूंद लीजिए। कम से कम 15 दिन तक ये मेडिसिन लीजिए, आपको आपकी खांसी में फ़ायदा मिलेगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें।